क्या बुलेट के साइलेंसर में इस टर्बो विसिल को लगाने से इसमें से सीटी की आवाज आएगी? मुझे क्या पता। तो वही चीज जानने के लिए आज सुबह होते ये विसिल लेकर मैं चल देता हूँ अपनी बुलेट में लगवाने। मगर ये क्या, ये तो स्टार्ट ही नहीं हो रही। शायद ऑरेंज वाली बुलेट चला ली है, इसीलिए नाराज हो गई है। अब जैसे तैसे इसे स्टार्ट करके हम आ जाते हैं शॉप पे, जहाँ टिल्लू बदमाश खोलता है इसका साइलेंसर। और मैं आपको बता दूं, ये विसिल जो है ना, वो पहले बैंड पाइप में हुआ करती थी, इसीलिए ये अंकल बोलते हैं इसे साइलेंसर में नहीं बल्कि बैंड पाइप में वेल्ड करवाओ। जल्दी से हम कराते हैं इसको वेल्डिंग। अब वेल्डिंग तो 5 मिनट में हो जाती है, बट इसका साइलेंसर इसके बैंड पाइप में नहीं लग पा रहा, क्योंकि इस विसिल के चक्कर में उसका मुंह ज्यादा बड़ा हो गया है। तो अब लास्ट ऑप्शन है हमारे पास इस विसिल को साइलेंसर में लगवाना। अब साइलेंसर में ये लग तो जाती है, बट दिखने में बहुत बेकार लग रही है, तो उसका मैं कुछ करूंगा। अब आप इसकी आवाज सुनो और बताओ कैसी लग रही है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी।